नमस्ते दोस्तों, आज मैं शेफ बिल्ली बनाने वाली हूँ परफेक्ट पराठा। अरे पहले खुद पराठा बन गया। थोड़ा स्टाइल तो बनता है ना, लेकिन ओह नो, प्याज तो सीलिंग पे चिपक गया। लोग कहते हैं कुकिंग इज लव, पर अभी तो कुकिंग इज स्मोक लग रहा है। अरे अब क्या करूँ? चलो दूध बना लेते हैं, वो तो मैं एक्सपर्ट हूँ। और हाँ दोस्तों, अगर तुम्हें मेरा पराठा स्पोर्ट पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलना।